जी हमारे पास पहुंचे हैं ज़ुबैर भाई। तो इन्होंने अपने छोटे भाई को फ़ोन लेके देना था, लेकिन इनका बजट जो था जो 25 से नीचे था, तो इनको भाई को फ़ोन पसंद कराया नोट 50 4GB प्लस 4GB 8GB 4GB स्टोरेज में। आप लोगों को अनबॉक्सिंग करके चेक करवाते हैं। 2 साल की वारंटी में ये फ़ोन है रियलमी का। बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं जी। अब आ गई मोबाइल की बारी, मोबाइल की अनबॉक्सिंग करते हैं, आप लोगों को चेक करवाते हैं। माशाल्लाह चेक करें जी। भाई को ब्लू कलर पसंद आया था, आप लोग चेक करें कैसा कलर आपको लग रहा है। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी लुक है, बहुत ही खूबसूरत फ़ोन बना हुआ है। सेम आईफोन वाली लुक है यार, थोड़ा थोड़ा बंदे को आईफोन फील होता है पकड़ा हुआ हाथ में। और स्लिम और स्मार्ट है। बैटरी की बात करें 5000 mAh बैटरी है और 2 साल की ऑफिशियल वारंटी है। लोज भाईजान कैसा लगा आपको फ़ोन? अच्छा लगा, पसंद है आपको? प्राइस भी बड़ी मुनासिब, आपका जो बजट था उसके अंदर आपको फ़ोन मिल गया है और स्टोरेज भी आपकी जो रिक्वायरमेंट थी 4